જેના પર વાહન સંચાલકે પોલીસને જાણ કરી હતી પોલીસ ઘટના સ્થળે પહોંચતાની સાથે જ આરોપીઓ વાહનો છોડીને ભાગી ગયા હતા ત્યારબાદ ફરિયાદીએ સચિન પોલીસ સ્ટેશનમાં લેખિત ફરિયાદ કરી હતી ફરિયાદીનું કહેવું છે કે સચિન પોલીસે સંતોષકારક જવાબ આપ્યો ન હતો અને કોઈ કાર્યવાહી પણ કરી ન હતી તમને જણાવી દઈએ કે 3 ઓગસ્ટની સાંજે આજ વાહન સંચાલક સાથે બીજી ઘટના બની હતી જ્યારે બાલ જાબરી પૂર્વ પાંડેશરા દ્વારા વાહનની ચાવીઓ છીનવીને ચોથું વાહન પણ લેવામાં આવ્યું હતું વાહન માલિકને માહિતી મળી હતી એટલે તે સમયે પોલીસને જાણ કરી હતી વાહન પકડાયું હતું જેના પર ફરિયાદી એ પાંડેસરા અને સચિનમાં ફરિયાદ હોવાનું જણાવ્યું તેમ છતાં પણ સચિન અને પાંડેસરા પોલીસે યોગ્ય કાર્યવાહી કરી ન હતી આ અંગે ફરિયાદીએ સુરત પોલીસ કમિશનરને એક મેમોરેન્ડમ આપીને પોતાનો દ્રષ્ટિકોણ જણાવ્યો છે તેમણે કહ્યું છે કે અમે સરકારને ટેક્સ ચૂકવીએ છીએ પણ આ ગુંડાઓ ટેક્સ નહીં ચૂકવે ફરિયાદી સૂર્યપ્રતાપે પોલીસ કમિશનરને ન્યાય न्याय विनंती करी छे अने आरोपीओ सामे कायदेसर नी कार्यवाही नी मांग करी छे मेरा नाम सर सूर्य प्रताप गौतम है, है मेरा नाम उतना विस्तार में रहना है मेरा ताँगा ताँगा। मेरा धंधा सर ट्रांसपोर्ट का है अभी हमने ट्रांसपोर्ट का धंधा साल भर पहले ही चालू किया है अभी हमें पिछले दो दिन से दो तीन लोग हैं जो हैरान कर रहे हैं वो दो तारीख को शाम को सात बजे ड्राइवर को दो तीन मेरे ड्राइवरों को पकड़े हैं मारे हैं भरी गाड़ी लोड करके वो लोग जमा किए हैं और मुझे फ़ोन करके धमकी दे रहे थे कि आप जो पहला आरोपी धीरज पाटिल वो बोले मुझे दो लाख रुपये हफ्ता चाहिए बाकी जो दो उसके साथ में बोले मुझे एक एक लाख रुपये हफ्ता चाहिए अगर नहीं दोगे तो मैं गाड़ी का माल खाली करके गाड़ी जला दूंगा जिसको जो करता हो कर ले जहाँ जाना हो वहाँ चले जाओ जो करना हो कर लो चाहे चाहे पुलिस स्टेशन जाओ चाहे कोर्ट जाओ कहीं जाओ कुछ नहीं डरने वाले हम मैंने साहब पुलिस स्टेशन फरियाद की है सचिन पुलिस स्टेशन फरियाद किया है क्या जवाब मिला है वहाँ से सर हमें कोई जवाब नहीं मिला सचिन पुलिस स्टेशन में बोले हैं कि आज चार बजे हम उनको जामीन पर रिहा कर देंगे वो कोई एफ आई दर्ज करने के लिए तैयार नहीं बोल रहे हैं कि कोई खून खराबा नहीं हो कोई मारपीट नहीं हुआ है तो हम कैसे एफ दर्ज करें जो पैसा वो मांग रहे हो आप वो ले देकर सेटल कर लो तो हमको समाधान नहीं करना है हमको हमारा धंधा करना है साहब अभी बताइए कि हम कैसे करें दूसरी घटना तीन तारीख को दोपहर में बनी है फिर वहाँ से तीन तारीख को चार बजे वो लोग गाड़ी चौथी गाड़ी लेके मेरी जब्त करके वहाँ जाके कचौली में खरवासा गांव के पास खड़ी किए जो आरोपी है चार गाड़ी हमारी जब्त किए हैं अच्छा गाड़ी अभी पे आपके पास है क्या वो लो गाड़ी वो लोग लो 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 के पास लो है चाबी वो लोग रखे हैं गाड़ियों का फ्यूज निकाल दिए हैं गाड़ी वहाँ से कहीं नहीं जा रही है सबिश्नर साहब हमने यहाँ पे अभी अर्जी कर दिया अभी हम उनसे मुलाकात का हम इंतजार करें मुलाकात के लिए बोला गया अभी हम इंतजार कर रहे हैं उनके मुलाकात का चाहते हो हम इसका समाधान चाहते हैं कि हमें धंधा करना दिया जाए हम सिर्फ सरकार को टैक्स दे रहे हैं हम तो लीगली धंधा करें सरकार को टैक्स देकर बताइए गुंडा हफ्ता कैसे दें हम गुंडों को टैक्स दें कि सरकार को टैक्स दे दो दो टैक्स तो हम नहीं दे पाएंगे हम ऐसा होगा तो फिर हम कल गाड़ी ला के यहाँ खड़ी कर देंगे हम धंधा नहीं कर पाएंगे कौन सी गाड़ी है हमारे पास पिकअप ट्रक है अशोक लीलैंड का पिकअप ट्रक है साबिर सैयद दिव्यांग न्यूज सूरत